Are you all busy? Or you all are busy like a honey bee, busy bee, जिसका काम है, हनी बी का काम क्या है? टू कलेक्ट द नेक्टर एंड टू मेक हनी। लेकिन दो तरह की बीज होती है, एक हनी बी जो बहुत बिजी होती है नेक्टर कलेक्ट करके हनी बनाने में, और दूसरी हाउस फ्लाई जो आपके हाउस में होती है। हाउस फ्लाई नो ओनली वन थिंग, टू कलेक्ट डर्ट एंड लिटर। चॉइस इज योर्स कि आप हनी बी की तरह नेक्टर कलेक्ट करके आप हनी बनाते हो, या फिर हाउस फ्लाई की तरह डर्ट और लिटर का कलेक्शन करते हो। इट डिपेंड्स अपॉन यू व्हाट यू आर कलेक्टिंग। हनी बी की तरह प्रोडक्टिव एंड इफेक्टिव बनना सीखो। कितना अच्छा प्रोडक्शन करती है वो शहद का। हनी बी खुद तो कभी हनी नहीं लेती है, लेकिन वो दूसरों को हनी देके इफेक्टिव कर देती है वो चीज़ हमारे शरीर के लिए। उसी तरह कितने भी पुरानी खांसी हो आपके शरीर में, कई बार होती है सूखी खांसी, बहुत बहुत सालों पुरानी खांसी होती है, हम दवाई ले लेके थक जाते हैं, टॉनिक पी के थक जाते हैं, और कई बार इतना फ्लेम, खांसते ही कुत्ते की आवाज़ आएगी, कई बार खांसते ही इतनी जोर से फ्लेम की आवाज़ आने लगती है, गड़गड़ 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 आवाज़ आने लग जाता है आपके शरीर से, लंग्स में इतना कंजेशन हो जाता है, इतनी सूजन आ जाती है आपके छाती में। क्या करते हैं आप? टॉनिक पे टॉनिक पीने लग जाते हैं। Why not to be productive and effective things to be prepared in our home itself? कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, अगर आप अपने घर में इस चीज़ को, नुस्खे को बना लेते हैं तो आपको कोई टॉनिक की ज़रूरत नहीं है। ब्लैक पेपर, ब्लैक सॉल्ट, अजवाइन, जैगरी, इलायची, और साथ में ले लेना थोड़ी सी अदरक, 1/4 सिर्फ 1/4 टीस्पून ब्लैक सॉल्ट, 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर। ये दोनों अंदर जाके क्या करता है, हमारे शरीर के अंदर ब्लैक पेपर जो होता है पूरे फ्लेम को मेल्ट कर देता है, पिघला देता है पूरी तरह जितना भी चिक्कट जमा हो गया है अंदर, खास के देखना, इतनी बुरी तरह से आवाज़ आती है, हाँ करके आवाज़ आएगी। ये सारी की सारी चिक्कट जितनी भी आपके अंदर जमा हो गई है, आपके छाती में, आपके फेफड़ों में, ये सब पिघला के पतला नरम करके दूसरे दिन सुबह में निकाल देता है। काला नमक, आपके गले में जो सूजन आ जाती है खास के, इस सूजन को, और फेफड़ों में जो सूजन आ जाती है, इस सूजन को कम कर देता है ये आपका काला नमक। साथ में है अदरक। अदरक क्या करनी है, 4 टीस्पून, इसको कीस देना, इसको अच्छे से कीस देंगे आप, कीसेंगे, और उसके बाद लेंगे ग्रीन इलायची, सभी के घर में होती है। क्या करना है, छिलके नहीं, सिर्फ इलायची के दाने, उसको लेके हल्का सा पीसो तो ठीक है, नहीं तो ऐसे ही ले लेना। इलायची का काम है आपके ब्रोंकल में जो स्वेलिंग आ जाती है, जो इन्फ्लेमेशन आपके फेफड़ों में आ जाता है, सूजन जो आती है आपके फेफड़ों में, इसको रिलैक्स कर देता है, सूजन को कम कर देता है आपकी ये इलायची। अदरक का काम है पूरे ड्राई कॉफ को, वेट कॉफ को, दोनों को कम कर देने का काम करता है आपका अदरक। एंटी इन्फ्लेमेटरी का काम करता है आपका अदरक। जिंजर, फ्रेश जिंजर, नॉट ड्राई जिंजर, यू हैव टू टेक फ्रेश जिंजर। और उसके बाद क्या करेंगे, जैगरी, अजवाइन ले लेंगे 1 टेबलस्पून, कीसेंगे अदरक को, 4 टेबलस्पून अदरक को कीस देंगे आप, 4 टेबलस्पून ऑफ जैगरी। इसको पहले पिघला देना, थोड़ा सा पानी डाल के, जलने नहीं देना गुड़ को, नहीं तो काला हो जाता है। इसको अच्छा सा मेल्ट कर देना। क्या करेंगे आप, 1 टीस्पून आपको अजवाइन डाल देना है। अजवाइन डालने के बाद क्या करना है, 4 चम्मच आपने कीसा था ना अदरक, उसको डाल देना। इलायची, साथ में आपको क्या डालना है, ब्लैक सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर। 2 से 3 मिनट में रेडी। एक जार में भर के रख लेना इसको। 7 दिन, 10 years प्लस चिल्ड्रंस कैन टेक दिस, बिलो 10 years चिल्ड्रन शुड नॉट टच दिस। बड़े भी ले सकते हैं, बूढ़े भी ले सकते हैं। क्या करना है, सुबह में नींद में से आँख खुलते ही पानी बाद में पीना, 1 टेबलस्पून इसको मुंह में डाल देना, और रात को सोने से पहले फिर से 1 टेबलस्पून लेके सो जाना। यू कैन सी द चेंज। 7 दिन के अंदर कितने भी पुरानी खांसी हो ठीक हो जाएगी, चाहे फ्लेम वाली हो चाहे ड्राई कॉफ हो। तो हमको क्या करना है, इन इंग्रेडिएंट्स को यूज में लेना है। जैगरी 4 टेबलस्पून एंड 4 टेबलस्पून फ्रेश ग्रेटेड जिंजर,
उसके साथ 1/4 टीस्पून ऑफ ब्लैक पेपर, 1/4 टीस्पून ऑफ ब्लैक सॉल्ट एंड 1 टीस्पून ऑफ अजवाइन। ये सब उस जैगरी में मिक्स करके अच्छे से उसका पाई बना के रख देना एंड फिर रोज 1 टेबलस्पून मॉर्निंग एंड इवनिंग ले लेना। ड्राई कॉफ चाहे वेट कॉफ दोनों की। तो बी लाइक अ हनी बी, जो प्रोटेक्टिव भी है, इफेक्टिव। स्मॉल इंफॉर्मेशन, जब आप ये बनाएंगे दिस इंग्रेडिएंट व्हेन यू आर गोइंग टू प्रिपेयर इट, तो ध्यान रखना इसको 1 चम्मच टेबल स्पून सुबह में उठते ही और रात में सोने से पहले 1 टेबल स्पून आप जब लेके सोते हैं, तो ध्यान रखना है ठंडा पानी और कोई भी खट्टी चीज़ मुंह में मत डालना 7 दिन तक, ठीक है ना। प्रिकॉशन में ये 2 चीज़ का ध्यान रखना है कि 7 डेज तक हमको बिल्कुल भी चिल्ड वाटर नहीं पीना है और उसी वक्त इमीडिएट शहद में, क्योंकि तीखा लगता है जिंजर बहुत, ब्लैक पेपर तीखा होता है, तो कई लोग क्या करते हैं तुरंत पानी पी जाते हैं, दैट विल नॉट वर्क आउट। और आप जैसे ये 1 चमचा मुंह में डालते हैं 2 से 3 मिनट तक छाती में बहुत जलन महसूस होएगी, तो डरेंगे नहीं कि इतना क्यों जल रहा है, क्योंकि जब वो फ्लेम को मेल्ट करता है तो आपका जो ब्रोंकल होता है जब ये फ्री होते रहता है तो उस वक्त थोड़ी देर के लिए 2 से 3 मिनट के लिए बहुत जलन होती है। तो प्लीज़ डोंट गेट टेंस कि मुझे ये जल क्यों रहा है। लेकिन ऐसी कौन सी मुद्रा जिससे चाहे वेट कॉफ हो चाहे ड्राई कॉफ हो, दोनों खत्म हो जाए। लिंग मुद्रा, इंटरलॉक करेंगे चारों उंगलियों को, लेफ्ट थंब को ऊपर ले लेंगे, राइट थंब से दबा देंगे 5 मिनट, लेफ्ट थंब को ऊपर एंड राइट थंब से दबा देना है। उसके 5 मिनट के बाद क्या करना है, राइट थंब को ऊपर कर देना, लेफ्ट थंब को दबा देना। ये आपके अंदर की वेट कॉफ साथ में ड्राई कॉफ दोनों को ठीक कर देना।